मध्य प्रदेश जन अभियान परिषद विकासखंड महिदपुर द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में निरीक्षण कर सर्दी खांसी और बुखार की किट बांटी गई। उज्जैन जिले के महिदपुर तहसील क्षेत्र के ग्राम रुद्रखेड़ा में मध्य प्रदेश जन अभियान परिषद विकासखंड महिदपुर द्वारा कोरोना वॉलंटियर अभियान में पायलट प्रोजेक्ट अंतर्गत प्रदेश स्तर पर चयनित ग्राम रुद्रखेड़ा में विकासखंड समन्वयक नम्रता तिवारी के मार्गदर्शन में कोरोना वॉलंटियर्स द्वारा घर घर जाकर सर्वे के दौरान कोरोना के लक्षण पाए जाने पर ग्राम पंचायत को संज्ञान में लेकर होम क्वारंटाइन किया गया एवं सर्दी खांसी के चिन्हित 10 लोगों को जन अभियान परिषद द्वारा उपलब्ध दवाई की किट प्रदान की गई। महिदपुर से बंटी पोरवाल की रिपोर्ट। महामारी चल रही कोरोना महामारी, तो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जन अभियान परिषद जो देते हैं, जन अभियान परिषद के वॉलंटियर्स जो हैं या कोरोना वॉलंटियर जो पंजीयन जिनका हुआ है, तो हम लोगों को जवाबदारी दी गई है कि गांव-गांव जाकर घर घर संपर्क करना है और चिन्हित करना है उन लोगों को, यदि कोई सर्दी बुखार खांसी वगैरह का हो या फिर उनकी जानकारी लेकर स्वास्थ्य विभाग या ऊपर जिले में पहुंचाना है। किस संस्था के द्वारा सर ये कर रहे हैं? इसे जन अभियान परिषद है विकासखंड महिदपुर में राज्य स्तरीय पायलट प्रोजेक्ट के अंतर्गत ग्राम रुद्रखेड़ा का चयन किया गया है। इस अभियान के अंतर्गत हमारी प्रस्फुटन समिति या कोरोना वॉलंटियर्स के द्वारा गाँव से सर्वे करने के दौरान सर्दी खांसी और बुखार के जो मरीज हैं अभी कितने लोग मिले आप यहाँ से? आप कितने लोगों से संपर्क हुआ आपका? इस गाँव में अभी हमारे को सर्वे के दौरान 10 लोग चिन्हांकित किए हैं समिति के माध्यम से। कुछ कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति से मुलाकात हुई आपकी या नहीं हुई? कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति का जो हमारी वॉलंटियर है उनके माध्यम से उन्होंने जैसे सर्वे किया था, तो उस सर्वे के दौरान एक व्यक्ति चिन्हांकित हुए थे, तो ये पारदी करते हैं पारदी पास के गाँव में, तो उनका चिन्हांकन किया गया और उसके बाद उनको होम क्वारंटाइन करके